Dear students, in the last lecture, we have done the various applications, अगर मैं कहूँ, of superconductivity. हमने different effects किए थे, हमने very last lecture में, हमने flux quantization का एक part किया था, जिसमें London ने ये बताया था कि whenever there is a ring of any superconducting material, then even we remove the magnetic fluff, field after becoming the ring a superconductor, then a flux that is trapped inside a superconducting ring. And he proposed and then he verified that this flux which is trapped inside the superconductor, it is an integral multiple of some smaller unit, and the name of that smaller unit, that quantum, was named as fluxoid. After that, we have done AC Josephson effect and DC Josephson effect, that even if we if without the application of any voltage, we get some current, and when voltage is there, then we get AC current. Then AC Josephson effect and DC Josephson effect in detail we have done in our last lecture. In today's lecture, we basically focus on the applications of superconductivity. And obviously, it will be the last lecture of this unit. First of all, I will discuss a topic which left after the London situation. And it was not left, even I have made this topic left at that time, because there were certain terms which were not explained at the time of explanation of London theory, but in the today's lecture, because now we have completed those terms, for example, coherence length, हमने उस time नहीं किया था, हमने BCS theory के बारे में नहीं किया था, हमने Cooper pair के बारे में नहीं किया था, वो सारी terms अब हम उनको explain कर चुके हैं, तो इसलिए अब हम उस चीज को करने लायक हो गए हैं. Basically क्या था कि जो London theory थी, London theory was given, and we have seen that the London theory was basically postulated two equations. First one was dj by dt and second was del cross j. ये दो चीजों के बारे में हमने कर लिया था कि ये हमारे पास दो इक्वेशन आई थी. एक हमारे पास dj by dt, मतलब जो हमारी करंट डेंसिटी है उसका वेरिएशन टाइम के साथ क्या है, और एक जो हमारी करंट डेंसिटी है उसका जो वेरिएशन है उसके स्पेस के साथ क्या है. अब प्रॉब्लम क्या आई 1935 में, दिस इक्वेशंस वर reported. After that, in 1953, Pippard was a scientist and Pippard made a correction. Pippard made a correction, and what did he said? He said, पहले मैं वो बता देता हूँ कि उसको पता कैसे लगा. Actually, he was doing the experiment and he was analyzing the effect of doping on superconductivity. और उसने देखा कि अगर हम 1953 में अगर हम टिन को डोप करते हैं विद इंडियम, एंड इवन एट द डोपिंग ऑफ 3%, देर इज नो ड्रास्टिक चेंज इन द थर्मोडाइनेमिक. 3% जब हमने इंडियम को टिन के अंदर डोप कर दिया, तो जो उसकी थर्मोडाइनेमिक प्रॉपर्टीज हैं उनमें कोई ज़्यादा चेंज नहीं आया. थर्मोडाइनेमिक प्रॉपर्टीज बेसिकली, फॉर एग्जांपल, ट्रांजिशन टेम्परेचर, एंड द ट्रांजिशन टेम्परेचर दैट वाज चेंज ओनली फ्रॉम 3.72 केल्विन टू 3.62 केल्विन. लेकिन उसने देखा कि सिर्फ इतनी सी डोपिंग से ही there is a drastic change in penetration depth के अंदर जो change था, that was drastic change. और हम कहेंगे जो penetration depth थी, that was doubled. सिर्फ 3% इंडियम को टिन में डालने से हमारे transition temperature और बाकी जो magnetic properties हैं उन पे कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा, लेकिन जो penetration depth थी, It gets stuck. It means people ने सोचा कि ये without any electronic जो structure है उसमें change हुए बिना तो ये problem, ये जो changes हैं ये आ नहीं सकते.
लेकिन अगर उसके अंदर चेंज आता है तो हमारे पास ट्रांजिशन टेम्परेचर में भी काफी चेंज आना चाहिए, ट्रांजिशन टेम्परेचर में भी काफी चेंज आना चाहिए। तो उसने फिर क्या कहा कि बेसिक जो प्रॉब्लम है वो इस जीएस को मेजर करने में है, जीएस को मेजर करने में है। जब हम लंदन थ्योरी को, ये चीज थोड़ी सी अंडरस्टैंड करने की है, जब हम लंदन थ्योरी को एक्सप्लेन करते हैं या लंदन थ्योरी को डिराइव करते हैं या हम उसका मैथमेटिकल एनालिसिस करते हैं, तो उस केस में क्या है कि जो करंट डेंसिटी है, करंट डेंसिटी हमारी ए के ऊपर डिपेंड करती है और जो ए है इट इज टेकन एट ए पॉइंट, इट इज टेकन एट ए पॉइंट। लेकिन पीपर ने क्या किया, अगर हम इसको करेक्टली करना चाहते हैं, करेक्टली करना चाहते हैं, तो जो ये ए आर है, जो ए है, जो ये हमारा मैग्नेटिक वेक्टर पोटेंशियल है, इट कैन नॉट टू बी टेकन एट ए पॉइंट बट इट विल बी टेकन एज एन एवरेज ऑफ ए वॉल्यूम। एक वॉल्यूम के ऊपर हमें एवरेज करके उसका उसका उसकी वैल्यू निकालनी पड़ेगी, जब हम एक पॉइंट के ऊपर उसकी वैल्यू नहीं निकाल सकते। और उसने कहा कि जो वो वॉल्यूम करेंगे, जो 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 हम उस वॉल्यूम के ऊपर एवरेज करेंगे, दैट एवरेज विल बी टेकन ऑफ द वॉल्यूम हैविंग द डायमेंशन ऑफ द कोहेरेंस लेंथ। मतलब जो लाइन ऑफ क्यूब होगा हमारे पास, जो जो कोहेरेंस लेंथ है उसके कोरस्पोंडिंग हमारे पास उस डायमेंशन का जो टोटल वॉल्यूम बनेगा, अगर हम टोटल एआर को उसके ऊपर एवरेज लेते हैं और तब हम करंट डेंसिटी निकालते हैं, तब हमारे पास रिजल्ट एक्चुअली वही आते हैं जो एक्सपेरिमेंटल रिजल्ट हैं। और जो ये वाली चीज थी, इट वॉज टोटली एक्सप्लेन, इट वॉज टोटली एक्सप्लेन। तो उसने क्या किया, उसने उस जे के जो एक्सप्रेशन था उसको मॉडिफाई कर दिया। और उसने मॉडिफिकेशन उसके अंदर क्या की, उसने अब वो कहता है कि दिस जे आर this J is can be this J it can be calculated as this J R and it is equal to C over 4 pi lambda L square integration of m of r minus r dash a r dash d r dash, where this a r dash is taken over the taken as the average over a volume having the dimension coherence length, having the dimension of coherence length। ठीक है, जो ये m r minus r dash है, it is a metric function which is proportional to exponential of minus r minus r dash। ठीक है, इसका एक मैट्रिक फंक्शन है जो इसके प्रोपोर्शनल है, वो हमें इसके बारे में बताएगा, और जिसकी r minus r dash over this coherence length। ठीक है, तो ये हमारे पास टोटल आएगा। और जो इसका इसका जो लेंथ स्केल है वो मैंने बताया था, लेंथ स्केल है दैट इज ऑफ द ऑर्डर ऑफ कोहेरेंस लेंथ। और इसके हमने कोहेरेंस लेंथ को डिफाइन भी किया था। कोहेरेंस लेंथ बेसिकली वो डिस्टेंस है या वो एक लेंथ है जहां तक हमारे पास जो कूपर पेयर हैं उनके बीच में जो कोरिलेशन है वो एग्जिस्ट करता है, वो एग्जिस्ट करता है। ठीक है, तो पिपर्ड ने क्या किया कि कोहेरेंस लेंथ को पिक्चर में लेके और फिर करंट डेंसिटी को मॉडिफाई किया, और जब हमने इस करंट डेंसिटी को यूज किया इन लंदन इक्वेशन, द ऑल द एक्सपेरिमेंटल जो हमारी ऑब्जर्वेशंस थी दे वर टोटली एक्सप्लेन। तो ये तुम्हारे पास एक टॉपिक बच गया था कि जो पिपर्ड करेक्शन है लंदन, तो क्योंकि आपके पास जो टॉपिक सिलेबस में गिवन है वो गिवन है कि लंदन इक्वेशंस एंड देन पिपर्ड करेक्शन। लंदन इक्वेशंस हमने डिटेल में कर ली थी, पिपर्ड करेक्शन मैंने उस टाइम पे इसलिए छोड़ दिया था क्योंकि पिपर्ड करेक्शन में हमें कोहेरेंस लेंथ की जरूरत पड़ती है और कोहेरेंस लेंथ हमने तब तक किया नहीं। ठीक है, तो इसलिए मैंने इसको उस टाइम पे ड्रॉप आउट कर दिया था कि हम इसको बाद में करें। ठीक है, उसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक आपके पास आता है वो आता है एप्लीकेशन ऑफ सुपर कंडक्टर। हमारे पास जो सुपर कंडक्टर्स हैं, सुपर कंडक्टर्स
जो जो एप्लीकेशन ऑब्वियसली होंगी वो हमारे पास हाई टेम्परेचर सुपर कंडक्टर्स की होंगी, और जब हम हाई टेम्परेचर सुपर कंडक्टर की बात करते हैं तो हाई टेम्परेचर सुपर कंडक्टर्स आर द सुपर कंडक्टर्स विच एग्जिस्ट एट अ टेम्परेचर विच इज ग्रेटर देन 10 केल्विन, विच इज ग्रेटर देन 10 केल्विन, मतलब 10 केल्विन हमारे पास वो एक थ्रेशोल्ड है कि अगर उससे ऊपर का हमारे पास कोई सुपर कंडक्टिंग मटीरियल होगा तो हम उसको बोलेंगे हाई टेम्परेचर सुपर कंडक्टर, हाई टेम्परेचर सुपर कंडक्टर। देयर आर सो मेनी, देयर इज अ लिस्ट ऑफ सुपर कंडक्टर्स, क्योंकि मैंने आपको बिल्कुल स्टार्टिंग में भी बताया था जब हम इसका एक्सपेरिमेंटल सर्वे कर रहे थे कि अब हमारे पास 135 केल्विन तक के भी सुपर कंडक्टर्स अवेलेबल हैं, तो 10 केल्विन से लेके 135 केल्विन के बीच में जितने भी सुपर कंडक्टर्स आते हैं दे ऑल आर हाई टेम्परेचर सुपर कंडक्टर्स, और ऑब्वियसली जो एप्लीकेशंस होंगी दे आर बेस्ड ऑन दोज सुपर कंडक्टर। तो जब हम इनकी एप्लीकेशंस की बात करते हैं तो हम डिफरेंट सेक्टर्स की बात करते हैं। सबसे पहले आता है मैग्नेट्स। ऑब्वियसली अगर हमारे पास किसी भी मटीरियल में से करंट फ्लो करेगा विदाउट एनी रेजिस्टेंस तो उसकी जो मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज होंगी वो भी हमारे पास सुपर मैग्नेटिक होंगी, ठीक है। तो हम जो टर्म यूज करेंगे दे विल बी सुपर मैग्नेट्स, तो सुपर मैग्नेट हमारे पास बनेंगे और जो सुपर मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज होंगी वो हमारे पास लॉन्ग लास्टिंग होंगी और डिके उसके अंदर नहीं होगा, और जो हम क्या करेंगे हम बहुत छोटी कॉइल के साथ भी बहुत बड़े बहुत हाई पावर के मैग्नेट्स बना सकते हैं। तो जहाँ पे भी हमारे पास मैग्नेटिक रिक्वायरमेंट है वहाँ पे बहुत छोटे मटेरियल के साथ भी हम हाई पावर मैग्नेटिक एप्लीकेशंस में इन मटेरियल्स को यूज कर सकते हैं। दूसरी हमारे पास आती है मेडिसन। मेडिसन ऑब्वियसली हमारे पास बहुत सारे ऐसे मैग्नेटिक इंस्ट्रूमेंट्स हैं जहाँ पे हम मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज को यूज कर सकते हैं, जैसे MRI मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग जो होती है वो मैग्नेट्स पे बेस्ड है। अगर हम सुपर मैग्नेट्स यूज करेंगे तो ऑब्वियसली हमारे पास जो मेडिसन के जो मेडिकल इंडस्ट्री के इक्विपमेंट्स हैं उनके अंदर हम बहुत ज़्यादा अपडेशन कर सकते हैं। उसके बाद आता है हमारे पास इलेक्ट्रॉनिक्स, क्योंकि हमारे पूरी की पूरी जो इलेक्ट्रॉनिक्स है दैट इज बेस्ड ऑन द फ्लो ऑफ करंट। अगर हम सुपर कंडक्टर्स का यूज करेंगे तो हमारे पास क्या है कि जो डेंसिटी ऑफ द कंपोनेंट्स है ऑन अ सिंगल चिप ऑब्वियसली वो इंक्रीज करेगी। स्मॉल हमारे पास पोर्शन में हमारे पास लार्ज नंबर ऑफ कंपोनेंट्स को हम फैब्रिकेट कर सकते हैं, और जब ये फैब्रिकेशन होगा तो उनकी जो करंट परफॉर्मेंस है उनकी जो पावर परफॉर्मेंस है वो बहुत बढ़िया होगी और जो लॉसेज हैं दे विल बी रिड्यूस्ड। उसके बाद हम जो अगली बात करते हैं वो करते हैं हम एनर्जी सेक्टर के में। अगर हम जो स्टोरेज डिवाइसेस हैं एनर्जी स्टोरेज डिवाइसेस हैं जो पावर ट्रांसमिशन है जो जनरेटर्स है, क्योंकि जनरेटर्स की कोयल्स अगर हम सुपर कंडक्टर की बना दें तो जो एनर्जी रिक्वायरमेंट्स हैं हमारी जो एनर्जी स्टोरेज डिवाइसेस हैं हम उनके परफॉर्मेंस को इम्प्रूव कर सकते हैं यूजिंग सुपर कंडक्टर्स। उसके बाद हम ट्रांसपोर्ट सेक्टर की बात करते हैं। ट्रांसपोर्ट सेक्टर में अगर हम मैग्नेटिक लेविटेटेड ट्रेन्स की बात करें कि जिसके अंदर क्या है कि हम अगर सुपर कंडक्टर्स यूज़ करते हैं तो एक जो पटरी होगी उसके ऊपर जो ट्रेन है दैट कैन मूव विदाउट द रेजिस्टेंस, क्योंकि वो एक डिस्टेंस पे मूव करेगी एक हाइट पे मूव करेगी एंड देयर विल बी नो रियल कॉन्टैक्ट बिटवीन द ट्रेन व्हील ऑफ द ट्रेन एंड द ट्रैक्स। और इवन इफ जापान में हम इस पे काम कर रहे हैं और जापान में इसका ट्रायल भी हो चुका है, तो सुपर मैग्नेट्स का यूज करके हम जो लेविटेटेड ट्रेन्स हैं उसका यूज कर सकते हैं, जिससे ट्रांसपोर्टेशन है दैट विल बिकम ईजियर। कम्युनिकेशन है, हम ट्रांसमिशन लाइंस की बात कर रहे हैं, हम फिल्टर्स की बात कर सकते हैं कि अगर हम उनका यूज कर सकते हैं तो हमारे पास और बेटर कम्युनिकेशन सिस्टम सेटअप हो सकता है, और जो कम्युनिकेशन है दैट विल बी मोर इफेक्टिव हम कह सकते हैं, ठीक है। तो देर आर सो मेनी एप्लीकेशंस अगर हम बात करें तो, और इन शॉर्ट अगर मैं बात करूं तो अगर हम सुपर कंडक्टर हाई टेम्परेचर सुपर कंडक्टर को की एप्लीकेशंस की बात करें तो उससे हमारा जो पूरे का पूरा जो एक टेक्निकल सिस्टम है जो टेक्नोलॉजी है दैट विल बी एडवांस्ड मैनिफोल्ड, ठीक है। तो कई गुना हमारी जो टेक्नोलॉजी है दैट विल गेट एडवांस्ड, और हमारे पास जो एप्लीकेशंस होंगी वो भी कॉरस्पॉन्डिंगली काफ़ी एडवांस हो जाएंगी, और हमारे पास जो डिवाइसेस होंगे जो डिफरेंट इक्विपमेंट्स होंगे वो ऑब्वियसली हमारे काफ़ी इम्प्रूव होंगे।
ठीक है। उसके बाद हमारे पास एक टॉपिक तुम्हारे पास पावर एप्लीकेशंस का आता है, वो मैंने एक बता दिया आपको। डायनामोज हम बना सकते हैं, हम जनरेटर्स बना सकते हैं, हम डिफरेंट हाई टेम्परेचर अगर हमारे पास है तो उसकी केबल्स हैं, मोटर्स हैं, ट्रांसफार्मर्स हैं, वो अगर हम सुपर कंडक्टर को के बनाएंगे तो हमारी जो पावर रिक्वायरमेंट्स हैं ऑब्वियसली वो हमारी फुलफिल हो जाएंगी। सिमिलरली हम जनरेटर्स को के अंदर अगर हम उन मटेरियल्स को यूज़ करते हैं तो जो पावर जनरेशन है वो और इफ़ेक्टिव होगी। तो इन शॉर्ट मैं कह सकता हूँ कि अगर कभी भी ऐसा हुआ कि जो सुपर कंडक्टर्स हैं वो हमारे पास एप्लीकेशन में आ जाते हैं तो जो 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 लाइफ सिस्टम है हमारा, जो टेक्नोलॉजी सिस्टम है हमारा, वो एकदम से अब्रप्टली चेंज हो जाएगा, अब्रप्टली चेंज। ठीक है, तो यहाँ ये इतना सा पार्ट हमारा इस यूनिट के अंदर रहता था जो मेरे को एक्सप्लेन करना था। वो आई थिंक इसके अंदर कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि आपको कोई क्लियर नहीं हुई होगी, फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरी है तो वो हम लेक्चर में डिस्कस कर सकते हैं। ठीक है, एंड हेयर इट एंड्स योर यूनिट नंबर 3। फ्रॉम द नेक्स्ट लेक्चर ऑनवर्ड वी विल स्टार्ट अप यूनिट नंबर 4, दैट इज नैनो फिजिक्स। ठीक है, एंड टिल देन थैंक यू एंड हैव ए नाइस डे।